أحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب زدني علما. اللهم ربنا زدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، آمين يا رب العالمين. مسلمان، هر سال ذوالحجہ کے مہینے میں ایک خاص دن مناتے ہیں جسے عید کہا جاتا ہے. کچھ اور اس کا تعلق جو ہے حج کے ساتھ ہوتا ہے، اور کچھ لوگ حج کے لیے بھی روانہ ہوتے ہیں. ہر سال یہ ایک پریکٹس ہوتی چلی جا رہی ہے. کافی کچھ ہمیں اس کے بارے میں پتا ہے کہ اس مہینے میں کیا کیا تعلقات، کیا کیا ریچولز ادا کیے جاتے ہیں. تو آپ کیا جانتے ہیں اشرف الحجہ کے بارے میں؟ کوئی انفارمیشن آپ کو ہے؟ تقریباً اگر دیکھا جائے تو سب کو ہی تو پتہ ہے، لیکن صرف ریمائنڈر کے لیے اور اپنی جو بھی ہمارے پاس نالج ہے اس کو دوبارہ تازہ کرنے کے لیے ہم کچھ لرن کریں گے، کیونکہ احادیث اور باتیں تو وہی ہیں نا. احادیث تو ہر سال نہیں چینج ہوتی، لیکن یہ ہے کہ جب بھی ہم کوئی چیز دوبارہ سنتے ہیں یا دوبارہ ڈسکس کرتے ہیں یا پڑھتے ہیں تو ہمارے اندر دوبارہ سے انرجی آ جاتی ہے. تو بس اسی انرجی کو لینے کے لیے ہم آج بات کریں گے. ادروائز الحمدللہ بینگ اے مسلم ہمیں کافی کچھ پتہ ہوتا ہے. تو یہ بھی پتہ ہے کہ یہ دن بہت زیادہ فضیلت والے ہیں، تو ان کی فضیلت اتنی زیادہ ہے اور اس لیے ان کے بارے میں بات کرنا چاہیں گے. اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو دیکھا جائے تو ان احادیث سے ہمیں کیا ملتا ہے سیکھنے کو اشرف الحجہ کے بارے میں؟ ابن عباس رضی اللہ عنہما روایت کرتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کو کوئی نیک عمل کسی دن میں اس قدر پسند نہیں جتنا کہ ان دنوں میں پسندیدہ اور محبوب ہوتا ہے. وہ دن کون سے ہیں؟ ذوالحجہ کے پہلے 10 دن، پہلا عشرہ. صحابہ نے کہا، اے اللہ کے نبی، کیا جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں؟ آپ نے فرمایا، بالکل بھی نہیں، جہاد فی سبیل اللہ بھی نہیں، لیکن جو شخص اپنی جان اور مال کے لیے نکلا اور پھر کچھ واپس نہ لائے، شہید ہوئے، جان بھی اس کی اللہ کی راہ میں چلی گئی، مال بھی چلا گیا، تو باقی سب عمل، کوئی بھی عمل آپ کر لیں، وہ ان دنوں میں زیادہ پسندیدہ اور محبوب سمجھا جاتا ہے. یعنی ہم امیجن کر لیتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو ان 10 دنوں میں بندے کی چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی، دنوں میں، بات دنوں کی ہو رہی ہے نا، دن میں ڈیز ہوں گے جو دن دن ہوتا ہے، کوئی بھی چھوٹی سے چھوٹی نیکی بھی بندے کی بہت زیادہ پسند آ جاتی ہے، بہت زیادہ اس چیز کو محبوب سمجھا جاتا ہے. انسان کی چھوٹی نیکیاں بڑے بڑے اجر پا سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ کو، یعنی اللہ تعالیٰ سے ہم دور ہیں، منع کر قرب حاصل کریں تو اس کا قرب اللہ کو اس بندے کا بڑا پسند آئے گا جو ان دنوں کے اندر اللہ کے پاس جائے گا، اللہ کے قریب ہو جائے گا. تو انشاءاللہ کمر، جیسے ہم رمضان کے آخری 10 راتوں کے لیے کمر کس لیتے تھے نا، اور ہم کوشش کرتے رہے، الحمدللہ اللہ تعالیٰ ہماری اس کوشش کو قبول کرے کہ ہم جو ہے راتوں میں عبادات کریں گے، اللہ سے مانگیں گے، اپنی دعائیں زیادہ سے زیادہ کریں گے، اللہ تسبیحات کریں گے، بہت کچھ ہم نے پلان کیا تھا. تو اسی طرح ان 10 دنوں میں بھی ہم نے
कमर कसनी है, बल्कि मुफस्सरीन कुछ कहते हैं कि वल फज्र वलयालिन आश, कसम है फज्र की और 10 दिनों की। तो उन 10 दिनों से मुराद ये वाले जो जुलहिज्जा के पहले 10 दिन है, ये अवसर है। फिर इसी तरह अगर हम अपने सल्फ को देखें, हमारे जो इस्लाफ थे उनकी जुलहिज्जा के अंदर क्या एफर्ट्स हुआ करती थी, क्या कोशिशें करते थे वो लोग। सईद बिन जुबैर रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि जुलहिज्जा की पहली 10 रातों में अपने चिराग ना बुझाया करो, यानी रात को ज्यादा से ज्यादा कयाम किया करो और किरात का अहतमाम किया करो। और आपको खुद भी इबादत बहुत पसंद थी, आप ये भी फरमाते कि अपने खादिमों को भी उठाओ ताकि वो सहरी करें और फक दिन का रोजा रखें। तो लोग इन दिनों में बड़ी, इन दिनों की कदर कीमत इतनी ज्यादा है कि जैसे लैलतुल कदर को तलाश करने के लिए लोग कोशा रहते, कोशिशें करते, बिल्कुल इसी तरह इस 10 दिनों में जो लोग हज पे नहीं जाते, हज वालों की तो इबादत सबसे ज्यादा अफजल होगी ना, जो लोग हज पे नहीं जाते वो इन 10 दिनों में बहुत ज्यादा इबादत करते, रात को कयाम करते, इवन के डेज जो दिन होते हैं उसमें रोजे रखते, तस्बियात करते, सदका खरात ज्यादा देते। तो जो भी इबादत, क्योंकि कोई स्पेसिफिक इबादत नहीं, रमजान में तो स्पेसिफिक इबादत है रोजा, इसमें कोई स्पेसिफिक इबादत नहीं बताई गई कि ये ही लाजमी करना है, बल्कि हमें आजाद छोड़ दिया गया कि इसकी कदर और कीमत को खुद पहचाने। जैसे वो लैलतुल कदर की रात को तलाश करने के लिए उन 10 रातों में हमें बिल्कुल बाउंड नहीं किया गया कि ये काम जरूर करना है। हाँ, बस एक दुआ हमें पता है कि अल्लाह के नबी सुनने सिखाई, बाकी सब हम अपनी चॉइस पे करते हैं, अपनी किरात को लंबा कर लेते हैं, अपनी नमाज, अपने कयाम को लंबा करते हैं, ज्यादा से ज्यादा तिलावतें करते हैं, तस्बीहात करते हैं। तो बिल्कुल इन दिनों में भी, और रातें, रातों में इबादत करना थोड़ा मुश्किल होता है, दिन में इबादत करना थोड़ा आसान होता है। अब चूंकि दिन है ना शुरू हो जाता है, फजर पढ़ते हैं, फजर के बाद हम इशराक का अहतमाम कर सकते हैं, नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, घर के काम है, घर के कामों के दौरान कोई भी जैसे तकबीरात इंशाल्लाह उसकी उसको बार बार पढ़ेंगे। फिर नेक्स्ट हम अपनी कम से कम फराइज में नमाजों को पूरा कर लें, नमाजों में खुशू पैदा करने की कोशिश करें। खुशू का मतलब है कि आप नमाज पढ़ें तो आपको महसूस हो बाद में कि आप अपने रब से मिल के आए हैं, जैसे आप किसी दोस्त से मिलते हैं और उसे बातचीत करते हैं, सरगोशियां करते हैं, तो एक ठंड सी पड़ जाती है, सुकून मिल जाता है कि बहुत मजा आया आज बातचीत करने का, दिल हल्का हो गया। तो अल्लाह ताला से गुफ्तगू करने के बाद 5 वक्त हम रोज अल्लाह से मिलते हैं, लेकिन वो ठंड नहीं पड़ती हमें, दिल को सुकून नहीं मिल रहा। हालांकि नमाज तो आंखों की ठंडक है हमारी, हम सुकून में क्यों नहीं, हमें ठंडक क्यों महसूस नहीं होती? सिर्फ इसीलिए कि हम अल्लाह से मुलाकात का हक नहीं अदा करते, तो इसलिए हम सरगोशियां करके खुशू खुजू पैदा कर सकते हैं। फिर नमाजों की, अगर किसी की नमाज वक्त पर नहीं तो वो प्रैक्टिस कर ले, 10 दिन की नमाज वक्त पे अदा करनी है, नमाजों की सुन्नतें लाजमी पढ़नी है, वुजू के नवाफिर पढ़ सकते हैं। बहुत सी नेकियां हैं जो की जा सकती हैं, दूसरों की हेल्प कर सकते हैं, सदका खराज ज्यादा से ज्यादा किया जा सकता है। फिर इसी तरह सबसे अफजल इबादत, इबादत में से जो अफजल, हलाल होते हुए हलाल चीजों से बचना, रोजा। तो इन दिनों के अंदर सब कुछ जो है इकट्ठा हो जाता, तो रोजा रखना, हमने इबादत करनी है ना, तो ये नहीं कहा गया कि आप लाजमी इसमें रोजा रखें या रोजे फर्ज कर दिए गए हैं, बिल्कुल भी नहीं रोजे फर्ज किए गए। ये बात ये है कि हमें चूज खुद करना है, क्योंकि रोजा भी एक इबादत है ना, नमाज जैसी इबादत है, किरात की इबादत है, सदका एक इबादत है, इस तरह रोजा भी एक इबादत है। तो ये हम इबादत में ज्यादा से ज्यादा हुस्न पैदा करने के लिए रोजे रखते हैं। अब एक बंदा है उसके पास रोजा रखने की ताकत नहीं है, क्योंकि अब डेज भी थोड़े टफ है,
वो ये ना समझे कि मेरा रोजा नहीं तो मैं बाकी इबादत भी नहीं कर सकती। हमारे यहाँ अमूमन ये समझा जाता है कि रोजा नहीं रखा तो चलो बाकी इबादत भी, बाकी सारे आम रूटीन हम गुजारते हैं, रोजा रखे हो तो फिर स्पेशल फील होता है। जिनके अंदर कोशिश तो ये करें कि अल्लाह हम सबको तौफीक दे, अल्लाह इन दिनों को बहुत खूबसूरत बना दे, मुशक्कत वाले दिन हो तो अल्लाह ताकत अता कर दे कि हम रोजे का एहतमाम करें, और अगर हम नहीं रह सकते तो हम बाकी इबादत को इग्नोर नहीं करें। ठीक है, बाकी हो सकता है आपकी इबादत इतनी प्यारी और नीयत इतनी अच्छी हो कि आप रोजे से भी ज्यादा अजर पा रहे हैं। ठीक है, तो ये डिपेंड करता है नीयत पर, इखलास पर, आपका सुबह वक्त पर उठना, नमाज अदा करना, नमाज के बाद के अज़कार करना, और फिर अल्लाह ताला के साथ अच्छी से अच्छी एक टाइम स्पेंड करना, कुरान की तिलावत करना, कुरान की कोई क्लास ज्वाइन करना, जैसे रमजान में हम स्पेशली क्लासेस ज्वाइन करते हैं कि फजर के वक्त उसको स्पेशल बनाने के लिए, हम इन 10 दिनों के अंदर भी कोई भी कुरान की क्लास जो है उसको ज्वाइन कर सकते हैं। फिर इसी तरह ये कोई भी लर्निंग आप ले सकते हैं या कोई लेक्चर आप सुन सकते हैं, और फिर मजीद जिस जैसे दिन गुजरता जाता है आप हर काम को नेकी की नीयत से करते हैं तो आपका हर अमल नेकी लिखा जाता है, वो नेकी भी बहुत स्पेशल काउंट होगी, यानी अजर नहीं बताया गया लेकिन आप समझे कि अल्लाह इन दिनों में अल्लाह की इबादत बहुत पसंद है। इस जुमले को फील करें कि ये दिन सब दिनों से अफजल दिन है, यानी पूरे साल के कितने दिन होते हैं उन सब दिनों से ये 10 दिन इम्पोर्टेंट है, अफजल है। ठीक है, हमारा बॉस बहुत खुश है, कुछ भी मना सकते हैं, कुछ भी कह सकते हैं, उसके नजर में वायरल हो सकते हैं। अभी कुछ दिन पहले हम ये सोचते थे ना कि अच्छा अल्लाह की नजर में हम कैसे वायरल हो सकते हैं, तो हमें ये जो मौके मिलते हैं ना, इन मौकों के अंदर ज्यादा से ज्यादा इबादत करें, एक मौका होता है कि अल्लाह ताला अपने फरिश्तों के सामने जब तذکرہ करेंगे एक बंदे का कि मेरा बंदा फला बंदा भी इबादत कर रहा है, ये भी कर रहा है, तो अगर हमारी इबादत सबसे ज्यादा एक्स्ट्रा हुई, ऑर्डिनरी हुई, यूनिक हुई, तो सारी बात है अल्लाह ताला अपने फरिश्तों के सामने तذکرہ करेंगे ना, मेरा फला बंदा, उसके पास फितने बहुत ज्यादा थे, उसके पास ये भी रुकावट थी, ये भी रुकावट थी, वो भी दुनिया के अंदर जीता था, बाकी लोगों जैसे उसके अंदर भी ताकत और सलाहियत थी, लेकिन उसने फला काम से, फला बुराई से उसको बचा लिया, उसने अपना वक्त जाया करने से बचा लिया। अब देखिए कितना वक्त हमारा मीडिया पे, सोशल मीडिया पे जाया होता है, यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, व्हाट्सएप पे स्टेटस देखते हुए, तो रमजान में भी हम ट्राई करते रहे कि हमने इन 10 पूरे माह के लिए जो है अपने आप को रोक कर रखना है, तो हम इन 10 दिनों के अंदर अपना एक मिनट भी जाया, एक सेकंड भी जाया ना करें, क्योंकि तो अल्लाह को पसंद है ये 10 दिन हमारे पूरे साल, पूरे सालों के दिनों पर बारी हो सकते हैं। ठीक है, तो इसके लिए हमें अपने एक एक लम्हे को सेव करना है, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे, ट्राई करेंगे ना। आज यहाँ पे हम इकट्ठे क्यों हुए हैं, इसीलिए कि हम कोशिश के लिए अपने आप को तैयार करें। इंशाल्लाह अल्लाह ताला सबके इंशाल्लाह को उनके लिए यकीनी और पक्का इरादा बना दे, आमीन। और फिर इसी तरह शेहुल इस्लाम इब्ने तैमिया रहिमहुल्लाह से पूछा गया, जुलहिज्जा के 10 दिन अफजल हैं या रमजान के आखिरी 10 दिन, तो कहते हैं कि जुलहिज्जा के 10 दिन रमजान के आखिरी 10 दिनों से अफजल हैं। इमेजिन करिए, रातें रमजान के आखिरी अशरे की अफजल है, ठीक है, सारी रातों से अफजल रातें रमजान के आखिरी अशरे की 10 रातें हैं, और सब दिनों से अफजल दिन जुलहिज्जा के 10 दिन है, रमजान के 10 दिनों से भी अफसल। फिर इब्ने हजर रहिमहुल्लाह फरमाते हैं कि ये दिन अफसल क्यों है, इनकी बर्तरी का सबब यही मालूम होता है कि इसमें नमाज भी, रोजा, जकात और हज जैसी असासी इबादत जमा हो जाती,
जबकि दूसरे दिनों में ऐसा नहीं होता। हज इस्लाम का अहम रुकन है, शाहब इस्तात मुसलमानों पर। अब चूंकि बाकी दिनों में हज नहीं होता, इन दिनों में हज की जरूरत, इस्लाम के सब अरकान प्रैक्टिस हो रहे होते हैं इन दिनों में, इसलिए भी ये दिन सब दिनों से अफजल तरीन दिन समझे जाते हैं। अब यह है कि इन दिनों में हमने करना क्या है। बाकी कुछ काम तो हमने देखे, ये वाले हम करेंगे, लेकिन स्पेसिफिक जो जरूरी काम है, जो हमें करने चाहिए, जो हमें तलकीन मिलती है, उनको भी तो देखना है ना। तो नंबर वन, अल्लाह के जिक्र का एहतमाम करें, क्योंकि कुरान में सूरह हज के अंदर अल्लाह सुब्हान तआला फरमाते हैं, वयذكر اسم الله في ايام معلومات, के मुकर्रा दिनों के अंदर अल्लाह के नाम का जिक्र करो। तो ज्यादा से ज्यादा अल्लाह का जिक्र करना, और जिक्र जो है ना, वो जिक्र लिसानी भी होता है, जिक्र कलबी भी होता है, जिक्र अमली भी होता है। तो जिक्र का ताल्लुक सिर्फ विर्द से या तस्बीह हाथ में पकड़ कर 100 बार सुभान अल्लाह पढ़ लेना और 100 बार, ये सब चीजें तो जरूरी है, इनको भी लाजमी करना है, लेकिन जिक्र का ताल्लुक दिल से भी होता है, जुबान से भी होता है, इंसान के अमल से भी होता है। एक बंदा ये समझे कि मैं अल्लाह को तो याद कर रहा हूँ, ये जुबान से विद कर रहा है और साथ साथ उसमें गुनाह जा रही है, तो ये जिक्र नहीं है। जिक्र का मतलब है याद करना। तो जब आप किसी को याद करते हैं, तो फिर उसकी याद में हम कुछ ना कुछ जरूर करते हैं। मसलन हम कहते हैं ना, फलां की याद में हमने ये काम किया और ये दिन हम सेलिब्रेट कर रहे हैं, ये दिन ये उसकी याद में हमने ये पार्टी रखी, या उसकी याद में हमने फलां काम किया। तो अल्लाह को तो याद कर रहे हैं, लेकिन कोई प्रैक्टिस नहीं है, कोई काम नहीं है, कोई चेंजिंग नहीं है, तो उस याद का भी कोई फायदा नहीं है। तो याद में कि अल्लाह ताला को शौरी तौर पर हर वक्त जहन में रखें। और दूसरा काम यह है कि कसरत से तहलील तकबीर और तहमीद कहें। मुस्नद अहमद में अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह अन्हुमा से रिवायत की जाती है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नज़दीक कोई भी अमल इतना बाइज्जत और महबूब नहीं जितना वो अमल जो जुल्हिजा के इन 10 दिनों में किया जाए। इससे तुम क्या करो, तुम इन दिनों में कसरत से तहलील यानी ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ो, कसरत से तकबीरात कहो अल्लाहु अकबर, और कसरत से तमहीद करो अल्हम्दुलिल्लाह। ये तीनों चीजें आ जाती हैं, वो जो तकबीर खास तौर पर ईद के दिनों में पढ़ते हैं और जुलहिजा के 10 दिनों में भी, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द, तकबीर भी आ गई, तहलील भी आ गई और तहमीद भी आ गई। तो ये तकबीरात चलते फिरते इसकी आप टून याद कर सकते हैं। ऐसा करें कि आप काम कर रहे हैं, साथ साथ तकबीरात पढ़ें, और फिर आप अगर सुन सकते हैं तकबीरात लगा दें, ताकि और सहाबा और बाकी जो सल्फ थे ना, ऊंची ऊंची आवाज से तकबीरात कहा करते थे। क्यों कहा करते? ताकि लोगों को भी इसके बारे में पता चले। सल्फ सालीन इस अमल का बहुत एहतमाम करते। इमाम बुखारी बयान करते हैं कि 10 दिनों में अब्दुल्ला बिन उमर और अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हुमा तकबीर कहते हुए बाजार निकलते, लोग भी इनके साथ तकबीर कहना शुरू करते। तो ये ट्रेंड भी होना चाहिए। चले आप अपने घर के अंदर ये ट्रेंड कायम करें कि आप घर में जो है स्टेटस भी तो लगाएं, स्टेटस भी लगाएं दूसरों के लिए, मोटिवेशन हो सकती है, शेयरिंग भी करें, लेकिन आपकी सबसे ज्यादा बेहतरीन शेयरिंग ये है कि आप अपने घर वालों के सामने तकबीरात कहें, ताकि जब सिर्फ सभी को आती है ना, जब आप कह रहे हो तो बाकी भी साथ साथ आपके प्रैक्टिस करें, पढ़ें, उनको तो अजर आपको भी मिलेगा। मकसद ये हो कि इनको तरगीब दिलाना है, ठीक है। अगर आप किसी इंस्टीट्यूशन में जाते हैं, तो दोस्तों की महफिल में बैठे हैं, वहां पे स्टार्ट कर दे पढ़ना फ्री टाइम पे, यानी इतनी सी आवाज हो कि किसी को पता चले कि आप पढ़ रहे हैं। मकसद ये ना हो कि दिखावा, मकसद ये हो कि लोग भी तकबीरात कहना शुरू कर दे, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर वलिल्लाहि हम्द। इंशाल्लाह ज्यादा से ज्यादा, पहले से ज्यादा हम इसके लिए कोशिश करें। तीसरी चीज जो जुलहिजा में करने वाले कामों में है, वो ना करना है, यानी बाल नाखून वगैरह नहीं काटते।
उम्मुल मोमिनीन सैयदा उम्मे सलमा रजी अल्लाह अन्हा से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सही मुस्लिम की हदीस है कि जब चांद नजर आ जाता है जुलहिज्जा का, तो जो भी आप में से कुर्बानी का इरादा रखता है, ठीक है, तो वो क्या करे, बाल और नाखून ना काटे। जिन जिन्होंने कुर्बानी करनी है, अभी चाहे जानवर खरीदा है या नहीं खरीदा, नियत है ना, तो फिर बाल और नाखून नहीं काटेंगे। कोई भी हमारी बॉडी के एक्स्ट्रा बाल जो कि हमारे लिए काटना भी जरूरी होता है, ठीक है, जिनके बारे में अंडर आर्म्स, अंडर लेग्स और बॉडी की वैसे भी जो बाल है, सर के बाल, मूंछें, दाढ़ी वगैरह, कोई भी बाल जिस्म से हम नहीं उतार सकते और नाखून भी नहीं काट सकते। इसलिए जो चांद अभी आज या कल निकल आएगा, नजर आ जाएगा, तो आपके पास वक्त है, आप क्या करें कि आज जो है तैयारी कर लें, कोई भी आपका बॉडी से जरूरी उससे सफाई वगैरह है अगर करनी है तो उसको आज ही किया जाए, ठीक है। फिर बाद में अक्सर लोग पूछते हैं, हमें याद नहीं रहा और 40 डेज भी हो गए तो हमारे काटने जरूरी है, हम क्या करें, या हमें थोड़ी एलर्जी हो जाती है, या बहुत सी एक्सक्यूजेस आ जाते हैं, तो ये अल्लाह का एक हुक्म है, इसकी तैयारी हमें पहले करनी चाहिए, ठीक है। औरतों के लिए भी है, मर्दों के लिए भी, सबके लिए। अब देखिए, आपने कुर्बानी करनी है ना, तो आपके पूरे घर के लिए। अब इसका मतलब ये नहीं कि जिसने कुर्बानी करनी है मसलन बाप के पैसे लग रहे हैं, सिर्फ बाप पर ये फर्ज है, कुर्बानी सबकी तरफ से होती है, ठीक है। ये याद रखे कि एक फैमिली है ना, तो वहां पे एक खाना बन रहा है, सब मिलके खाते हैं, चाहे कमाने वाले ज्यादा हैं लेकिन खाना है क्या, सब इकट्ठे रहते हैं, तो सबके लिए एक ही कुर्बानी होगी। क्या करेंगे, एक कुर्बानी है तो सब जो है उसके अंडर आ जाते हैं। ऐसा कोई भी हुक्म नहीं कुरान और हदीस में कि हर बंदे की अलग अलग कुर्बानी होगी, कि इस साल हम जो है इसके नाम की कुर्बानी कर लेते हैं, नेक्स्ट ईयर इसकी, नेक्स्ट ईयर इसकी, ऐसी कोई भी नहीं दलील है। कुर्बानी एक होती है, वो सबकी तरफ से होती है, और फिर सबने अपने बाल और नाखून नहीं काटने जिन्होंने कुर्बानी का इरादा करना है। अगर आप जॉइंट फैमिली हैं तो एक ही कुर्बानी आपकी चलेगी, लेकिन अगर आप अलग अलग सेपरेट हैं, चार भाई हैं, वो सेपरेट सेपरेट है, सबका खाना अलग बनता है, सबके अखराजात अलग हो गए, तो फिर वो अपनी अलग अलग कुर्बानी करेंगे, लेकिन अगर सब इकट्ठे हैं तो सबकी तरफ से एक ही कुर्बानी हो जाएगी और वो सबको काफी होगी, चाहे आप गाय में एक हिस्सा ही क्यों नहीं डालते। इंशाल्लाह कुर्बानी के मसाइल जब हम पढ़ेंगे तो उसमें हम इनको डिटेल से देखेंगे। और अगर कोई कुर्बानी का इरादा नहीं रखता तो वो भी कोशिश करे कि अपने बाल और नाखून ना काटे। वैसे तो ऑर्डर नहीं है लेकिन अजर जरूर मिलेगा उस इंसान को भी, हो सकता है अल्लाह ताला उनको तो फीक दे दे कुर्बानी की, और लास्ट डे पे जाके उनकी नीयत बन जाए कुर्बानी की, तो पॉसिबल है ना, अल्लाह ताला कि हाँ सब कुछ मुमकिन है, हो सकता है, मुमकिन है कि ईद के ईद वाले दिन ही अल्लाह को ताकत देते और वो सेकंड डे में जाके कुर्बानी कर ले। तो इसलिए जो लोग इरादा नहीं रखते वो भी कोशिश करें कि इस हुक्म को फॉलो करें, वो भी अपने बाल और नाखून ना काटें। अगर नहीं भी कुर्बानी करेंगे तो उनको इस अमल पर जरूर बदला मिलेगा और अजर मिलेगा, जिन्होंने अल्लाह की रजा के लिए ये काम, ये 10 दिन इस पे जो है अपने आप को रोक कर रखा होगा, ठीक है। तो इंशाल्लाह आज हमने प्रॉपर रेडी हो जाना है, तैयारी कर लेनी है और तकबीरात 10 अदा कहनी है। अल्लाह हम सबको इन 10 दिनों की कदरों कीमत को समझने और इन पर इनमें ज्यादा से ज्यादा नेकिया करने के लिए तौफीक अता करे। अल्लाह हमें ज्यादा से ज्यादा इस्तगफार करने की तौफीक अता करे। अल्लाह हम सबसे राजी हो जाए, हमें कुर्ब अता करे और हम अल्लाह के हाँ फरिश्तों के हाँ मशहूर और मकबूल हो जाए इबादत में। हम दुनिया के हाँ मकबूल नहीं होना चाहते, या अल्लाह हम तेरे हाँ इबादत करके मकबूल होना चाहते हैं, हमें तौफीक अता करे। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.